पुलाव तो आपने बहुत बार खाए होंगे, लेकिन आज जो आपके साथ पुलाव की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं वो काली मसूर की दाल का पुलाव है, जिसको बनाने का तरीका बेहद आसान है। वेलकम वेलकम फूडी वर्ल्ड ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप सबका वेलकम। आज जो आपके साथ रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार काली मसूर की दाल का पुलाव है, जिसको बनाने का तरीका बेहद आसान है। तो करते हैं रेसिपी को स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 kg की आपके साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले हमने एक खुला सा बर्तन लेना है, उसके बाद हमने उसमें 3 चम्मच घी के ऐड कर देने हैं। घी ऐड करने के बाद हमने घी को मेल्ट कर लेना है, और घी को मेल्ट करने के बाद 2 अदद हमने प्याज लिए थे, जिनके हमने स्लाइसिस कर लिए थे, उनका हमने ब्रेक काट लिया था, वो हम इसमें ऐड कर देंगे और प्याज को हम ब्राउन कर लेंगे। प्याज को हम बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, प्याज को हम लाइट सा ब्राउन करेंगे। जब प्याज लाइट सा ब्राउन हो जाएगा तो फिर उसके बाद हम उसमें साबित गरम मसाला ऐड कर देंगे, जिसमें हमने तेज़पत्ता लिया था, काली मिर्चें ली थी, लौंग लिए थे, दालचीनी ली थी और बादियान के फूल लिए थे। अच्छी तरह से हम इसको मिक्स करेंगे, और मिक्स करने के बाद फिर जब ये थोड़ा सा डार्क ब्राउन हो जाएंगे तो फिर उसके बाद हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल कर देंगे। और जब हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे, साथ हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, जिससे ये जलेगा नहीं और खुशबू बहुत ही प्यारी आएगी। लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करने के बाद हमने इसको 5 मिनट तक भून लेना है। फिर उसके बाद हम इसमें सब्ज़ मिर्च शामिल कर देंगे, और उसके बाद हम इसमें 3 अदद जो हमने टमाटर काटे थे वो इसमें ऐड कर देंगे। अच्छा, टमाटर ऐड करने के बाद हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है, और मज़ीद हमने इसको 5 मिनट तक कुक कर लेना है। और जब ये अच्छी तरह से कुक हो जाएगा तो फिर इसके बाद हम इसमें स्पाइसेस ऐड कर देंगे, जिसमें हमने हस्बे ज़रूरत नमक ऐड किया है। और नमक ऐड करने के बाद इसमें 1 चम्मच हमने पिसा हुआ धनिया ऐड किया, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच यहाँ पे हम इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। अच्छा, यहाँ पे अगर आप पुलाव का कलर वाइट करना चाहते हैं तो फिर आपने लाल मिर्च पाउडर और हल्दी को आपने स्किप कर देना है। अच्छा, उसके बाद यहाँ पे हमने ब्लैक मसूर की दाल ली थी, इसको हमने पहले से ही 1 घंटे के लिए भिगो के रख दिया था, वो ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से इसको कुक कर लेंगे। और कुक करने के बाद फिर हम इसमें 1 लीटर पानी ऐड कर देंगे। पानी ऐड करने के बाद हम पानी को बॉयल होने देंगे, और जब पानी बॉयल हो जाएगा तो फिर उसके बाद जो हमने चावल भिगो के रखे थे वो इसमें ऐड कर देंगे, और उसके बाद फिर हमने इसको अच्छी तरह से कुक कर लेना। अच्छा, यहाँ पे चावल ऐड करने के बाद हमने इसका फ्लेम हाई कर देना है, और चम्मच बिल्कुल भी नहीं हिलाना। अगर आप चाहते हैं कि आपके चावल खिले खिले और लंबे से बने तो फिर आपने इसमें चम्मच नहीं हिलाना। और दम के दरमियान आपने इसमें 2 चम्मच सिरके के ऐड कर देने हैं, और जब इसका सारा पानी खुश्क हो जाएगा तो फिर उसके बाद हमने इसको कपड़े की मदद से दम लगा देना है। और कम से कम भी अगर हमने इसको दम देना है तो 20 से 25 मिनट का हमने इसको दम लाजमी देना है। और 20 से 25 मिनट गुजर जाने के बाद आप देख लेंगे चावल किस तरह से माशाल्लाह से खिले खिले बने हैं, और इनका टेस्ट और इनका कलर बहुत ही ज़बरदस्त है। अच्छा, यहाँ पे हमने इसको अच्छी तरह से हिलाना है, फिर उसके बाद हमने इसको एक प्लेट में डाल देना है। इसी दौरान अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फूडी वर्ल्ड को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, ताकि फ्यूचर में हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक आसानी पहुँच सके। अच्छा, प्लेट में डालने के बाद फिर आप इसकी फाइनल लुक देख लें, कितनी ज़बरदस्त बहुत ही लाजवाब। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। इंशाल्लाह कल मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।